अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वकार अस्करी। आप देख रहे हैं लुब्रिकेंट टिप्स। एसी फ़िल्टर दिखाने जा रहा हूं जो कि बहुत ही नाक़स हालत में है। ग्लोरी 580 जो 35,000 किलोमीटर चल चुकी है, तो इसका फ़िल्टर देखें तो बहुत ही खस्ता हालत में है। जेन्युइन फ़िल्टर इसका डाला हुआ था। जब मैंने इसके कैबिन में एयर किया तो बहुत सारी डस्ट जो है वो बाहर निकली है, जहाँ से एसी की हवा आती है। नाज़रीन, गुजारिश है कि एसी फ़िल्टर को यहाँ तक इस हालत में पहुँचने से पहले चेंज करवाएं कि गाड़ी के अंदर जो है डस्ट ना आ सके। इस तरह की एसी फ़िल्टर होने से आपकी गाड़ी में स्मेल आना शुरू हो जाती है, और स्मेल से बचने के लिए एसी फ़िल्टर को टाइम से चेंज करवाएं। अल्लाह हाफ़िज़।